अगर आपके इंस्टाग्राम पे किसी भी रील वीडियो का साउंड नहीं आ रहा है और किसी भी रील वीडियो का साउंड भी आता है तो एक साथ में 2 रील वीडियो का साउंड बजने लगता है। अगर आप इंस्टाग्राम पे खुद का भी कोई रील वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका भी आवाज़ नहीं आ पाता है और सीखना चाहते हैं कि आपके इंस्टाग्राम पे जो भी साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है उस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए सीखने के लिए चलते हैं अपने मोबाइल पे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम अपने मोबाइल पर है और इंस्टाग्राम पे जो भी रील वीडियो का साउंड प्रॉब्लम आ रहा है उस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम पे थोड़ा देर उंगली दबा के रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद नीचे में आपको एक ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक स्टोरेज यूजेज का ऑप्शन दिखेगा तो आपको यहाँ पे जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको एक कैश डाटा का ऑप्शन मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है कि यहाँ से कैश डाटा को क्लियर करना है तो आपको क्लियर कैश पे क्लिक करना है। तो यहाँ से जो आपका कैश डाटा है वह क्लियर हो जाएगा। आपको यहाँ से क्लियर डाटा नहीं करना है। अगर आप यहाँ से क्लियर डाटा करते हैं तो आपका जो इंस्टाग्राम का अकाउंट है यहाँ से लॉग आउट हो जाएगा, तो फिर से आपको लॉगिन करना पड़ेगा। इतना करने के बाद आपको यहाँ से कट करना है और अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम सर्च करना है। सर्च करने के बाद यहाँ पर आपके फ़ोन में इंस्टाग्राम दिख जाएगा। अब आपको इंस्टाग्राम पे क्लिक करना है और यहाँ से अगर आपके फ़ोन में इंस्टाग्राम का अपडेट आया हुआ है तो आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको अपडेट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आपका जो इंस्टाग्राम है वो अपडेट हो जाएगा। और आपको बता दें कि अगर आप अपने इंस्टाग्राम पे बीटा वर्जन को ज्वाइन किए हुए हैं तो इंस्टाग्राम पे बार बार यहाँ पे अपडेट आते रहता है, क्योंकि इंस्टाग्राम पे बहुत सारा बग देखने के लिए मिलता है। तो आपको क्या करना है कि यहाँ से बीटा वर्जन को आपको लीव कर देना है, नहीं तो आपको बार बार इंस्टाग्राम पे साउंड का प्रॉब्लम आते रहेगा। अब आपको रिसेंट से आपको प्ले स्टोर को हटा देना है। हटाने के बाद अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम को ओपन करना है। ओपन करने के बाद अब आपको क्या करना है कि आपको रील पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंस्टाग्राम पे जो भी रील वीडियो का साउंड प्रॉब्लम था यहाँ पे ठीक हो गया है। तो इस तरह से आप इंस्टाग्राम के रील वीडियो का साउंड प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।